हेलो नमस्कार। नूतन रेसिपी हिंदी में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो अब हम हेल्दी और डिलीशियस राब बनाने के लिए मैंने लिया है 4 चम्मच बाजरी का आटा लिया है। थोड़ा सा हमें घी चाहिए। अगर 4 चम्मच बाजरी का आटा तो 4 चम्मच हम घी लेंगे। ये गुड़ है, आप जितना आपको मीठा पसंद है उतना गुड़ ले सकते हैं। 2 चम्मच भी 2 चम्मच ले सकते हैं या 4 चम्मच भी आप गुड़ ले सकते हैं। और अगर आपको मीठा नहीं पसंद है ये राब, तो वो आप गुड़ का इस्तेमाल ना करें और हम इसमें पानी का यूज़ करें। तो पानी की जगह आप छाछ का इस्तेमाल करें और थोड़ा सा नमक, आपके टेस्ट के अनुसार आप नमक यूज़ करें, लेकिन गुड़ का इस्तेमाल आप ना करें। ठीक है, तो फिर आप चलते हैं राब बनाने के लिए। तो अब हेल्दी बाजरे की राब बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ली है। कढ़ाई में अब मैंने पहले ये 3 चम्मच घी ऐड किया है। उसमें अब ऐड करेंगे ये खड़े मसाले। खड़े मसाले में सिर्फ मैंने ये लौंग लिया है, 2 लौंग लिया है, 2 ब्लैक पेपर जो काली मिरी है, होल ब्लैक पेपर वो लिया है, और ये 2 स्टिक दालचीनी का लिया है, और अजवाइन, इसे हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको ज़्यादा सर्दी और ज़ुकाम है तो आप क्या करें, ये जो खड़े मसाले हैं लौंग, दालचीनी और ब्लैक पेपर, उसका पाउडर बना लें, क्रश कर लें और फिर उसमें ऐड कर लें। अब इसमें हम ऐड करेंगे ये बाजरी का आटा। बाजरी के आटे को हमें अच्छे से सेकना है। हम इसमें गुड़ ऐड करें तो राब मीठी है तो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है, बहुत अच्छी लगती है उन बच्चों को। वैसे भी ज़ुकाम सर्दी, अगर हमें सर्दी ज़ुकाम बुखार होता है तो कुछ खाने का मन नहीं करता, तो ये हम राब बना कर पियेंगे ना तो भी हमें बहुत आराम मिलता है। ये देखिए अच्छे से ये हमने रोस्ट किया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी हम धीरे धीरे ऐड करेंगे ताकि गुठलियाँ ना रहे। और मैंने इसके लिए 2 गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। अब इसमें हम गुड़ ऐड करेंगे। मैंने 2 चम्मच गुड़ ऐड किया है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप 1 चम्मच और ऐड कर सकते हैं, और अगर आपको कम मीठा पसंद है तो 1 चम्मच कम भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन छोटे बच्चों को ये बहुत पसंद आती है, मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद है ये राब। आप इसे सूप कह सकते हैं, ज्वार बाजरे का सूप कह सकते हैं, या तो पॉरेज कह सकते हैं, लेकिन गुजरात में इसे राब बोलते हैं। अब पूरा गुड़ भी मेल्ट हो चुका है। अगर आपके पास गुड़ का पाउडर है तो पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने वो देसी गुड़ ऐड किया है। अगर आपके पास देसी गुड़ नहीं है, सादा वाला गुड़ है, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा पकने देते हैं। वैसे ये बाजरे को हमने घी में अच्छे से सेक लिया था, लेकिन फिर भी एक बॉईल आने तक हम इसे पकाना है। मुझे थोड़ा सा गुड़ कम लग रहा है, इसलिए मैं 1 चम्मच गुड़ और ऐड कर रही हूँ। मैंने टोटल 3 चम्मच गुड़ यूज़ किया है। 4 चम्मच मैंने बाजरे का आटा लिया है और उसके अगेंस्ट मैंने 3 चम्मच का गुड़ का इस्तेमाल किया है। ये राब बहुत ही डिलीशियस है, हेल्दी है, न्यूट्रिशियस भी है। अगर आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग है तो उनको भी आप ये दे सकते हैं। और वैसे भी मैंने पहले बताया था कि अगर आपको मीठा पसंद नहीं है तो आप छाछ का इस्तेमाल कीजिए। गुड़ और पानी की जगह आप छाछ का इस्तेमाल कीजिए। मैंने 2 गिलास 4 चम्मच बाजरे का आटा में 2 गिलास मैंने पानी यूज़ किया था, तो आप 2 गिलास छाछ इस्तेमाल कीजिए। बटर मिल्क, गुड़ मत ऐड कीजिए। उसकी जगह आप सेंधा नमक या तो ब्लैक सॉल्ट का यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे ये सूंठ पाउडर, ड्राई जिंजर का पाउडर। मैंने छोटा वाला चम्मच 1 चम्मच यूज़ किया है। अगर आपके पास मुलेठी का पाउडर है तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। अभी ये सूंठ का पाउडर अच्छे से हमें इसमें मेल्ट करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बाजरे के राब में अच्छा सा उबाल आ चुका है, बॉईल हो चुकी है। अब हम इसे बंद करते हैं। ये हमारी बहुत ही टेस्टी, न्यूट्रिशियस, डिलीशियस बाजरे की राब तैयार है। बाजरे का पॉरेज बोल सकते हैं, आप इससे खीर भी बोल सकते हैं। तो चलिए हम इसे सर्व करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी गर्मा गर्म बाजरे की राब, बाजरे का पॉरेज या तो बाजरे की खीर तैयार है। आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिए, आपको बहुत अच्छी लगेगी। मैं इसमें गार्निश करी बादाम से। तो फ्रेंड्स, ये आपको रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर से कमेंट कीजिए, और अगर ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं आप। ये देखिए गर्मा गर्म बारिश के मौसम में या तो ठंडी के सीज़न में गर्मा गर्म बाजरे की राब पीने में बहुत अच्छी लगती है। आप ज़रूर से ट्राई कीजिए फ्रेंड्स। अब हम फिर मिलेंगे ऐसी बढ़िया सी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और ये वीडियो पूरा देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।